सब्सक्राइब करें घर गृहस्थी चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पर क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, सर्दी का मौसम हो या बरसात का, सर्दी, जुकाम, हल्का बुखार ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है और ऐसी छोटी-छोटी बीमारियों में हम अक्सर घरेलू नुस्खे अपनाते हैं। तो आज मैं एक ऐसा ही वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। चाय तो हम सभी घर में बनाते हैं और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, पर आज जो चाय हम बनाने वाले हैं, इसमें कुछ खास चीज़ें हम डालेंगे जो हमें सर्दी, जुकाम, खांसी, गले की खराश या दर्द है गले में या हल्का हरारत यानी कि बुखार है, तो उन सब चीज़ों में हमें राहत देगी। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले गैस ऑन करके हमने यहाँ पे पैन रख दिया है और अब इसमें मैं डालूंगी 1 कप फुल भर के पानी। पानी को यहाँ पहले गर्म होने देते हैं और तब तक तैयारी कर लेते हैं अगले इंग्रेडिएंट की। इसके बाद दोस्तों, हमें यहाँ पे चाहिए एक बड़ा सा टुकड़ा अदरक का। आप देख रहे होंगे कि सामान्य तौर पे हम चाय बनाते वक्त 1 कप चाय में इतनी अदरक नहीं डालते हैं, हमें उससे थोड़ी ज़्यादा यानी कि लगभग दुगनी क्वांटिटी लेनी है। 3 से 4 दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं, 2 लौंग लिए हैं और 1 छोटी इलायची। अदरक के गुण तो सभी को पता है, लेकिन लौंग और काली मिर्च आपको खांसी में, गले की खराशों में बहुत फायदा करते हैं। लौंग बुखार में भी आपको फायदा करती है, जुकाम में फायदा करते हैं। साथ ही साथ हरी इलायची, छोटी इलायची हम डाल रहे हैं 1, क्योंकि ये बुखार उतारने में बहुत फायदा करती है। तो अगर आपको बुखार है तो भी आप डालें, और अगर आपको बुखार नहीं है तो जो सर्दी जुकाम से शरीर में एक हरारत, एक जकड़न हो जाती है, मतलब हल्का बुखार जिसे कह सकते हैं, बदन टूटता है, उसमें भी ये आपको हेल्प करेगी। तो इन सभी सामग्री को अब हम एक अदरक कूटने वाले में डाल के कूट लेंगे। दोस्तों, इस तरह की चाय को आप दिन में 3 बार तक पिएं, आपको काफी फायदा होगा। और इसे आप आधी मात्रा इसकी कर दें, यानी कि आधा कप बच्चों को भी दे सकते हैं। बच्चे बुजुर्ग सभी इसका सेवन कर सकते हैं, तो ये बहुत आसान नुस्खा है। और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो इसके नीचे का लाइक बटन हिट कर दीजिए और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि छोटे छोटे नुस्खों की जरूरत तो सभी को होती है। तो पानी यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब इन कुटे हुए जो हमने अदरक और इलायची वगैरह लिया है, इसको हम डाल देंगे। इसके बाद आपको लेना है 4 से 5 तुलसी के पत्ते। तुलसी पत्ते ये जितनी भी समस्याएं मैंने बताई हैं, इन सभी में बहुत अच्छा काम करते हैं। ये एंटीबायोटिक भी हैं, तो अगर एलर्जी के कारण भी जुकाम होता है तो उसमें भी ये आराम देते हैं। तो यहाँ मैंने करीब 5 तुलसी के पत्ते धोकर इसके अंदर डाल दिए हैं। अब आपको इन्हें अच्छे से बॉईल करना है, सभी चीजों का अर्क आना चाहिए। यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच भर के पत्ती। ये जो चाय हम बना रहे हैं, अगर आप हल्की चाय भी पीते हैं कम पत्ती वाली, तो भी आपको इसमें थोड़ी ज्यादा पत्ती डालनी है, ये आपको थोड़ी स्ट्रॉन्ग बनानी है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है चीनी, पर यहाँ पे मैं इस्तेमाल करूंगी देसी चीनी यानी कि खांड का। ये दाने वाली चीनी नहीं है और ना ही मैंने इसे पीसा, ये ऐसे ही आती है मार्केट से। जो नॉर्मल चीनी होती है वो शरीर को नुकसान करती है, तो इस चाय में अगर आपके पास देसी चीनी, खांड या फिर गुड़ हो तो आप उसका इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल जो चीनी है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पर अगर आप गुड़ या ये चीनी इस्तेमाल करेंगे तो और भी ज्यादा फायदेमंद रहेगा। अब अपनी इस चाय को हम अच्छे तरीके से उबलने देते हैं, ताकि ये सभी चीजों का अर्क इसमें अच्छे से आ जाए। तो आप खूब अच्छे से पानी को पका लीजिए। आपको तब तक पकाना है जब तक 1 कप पानी आधा कप ना रह जाए, आपका आधा रह जाना चाहिए। इसके बाद आधा कप हम यहाँ पर ले रहे हैं दूध। आप कोई सा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हो। पानी अच्छे से उबल गया है, रंग भी देखिए अच्छा आ चुका है, तो मैंने दूध को यहाँ पे ऐड कर दिया है। एक बार मैं इसको मिला दूंगी। और अब हम चाय को अच्छे तरीके से खौलाएंगे जब तक इस पे पत्ती का अच्छा रंग ना आ जाए, सभी चीज़ों का अर्क इसमें ना आ जाए, और चाय जो है हमारी सिर्फ 1 कप रह जाए। क्योंकि आपको याद है हमने आधा कप दूध और 1 कप पानी डाला है, तो 1.5 कप हमारी सामग्री है और हमें इसको जलाकर सिर्फ 1 कप चाय बना लेना है। तो जब इस तरह से उफान आ जाता है, गैस को आप बिल्कुल कम कर दीजिए और धीमी गैस पे आप इसे 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से आप उबलने दीजिए। तो दोस्तों, चाय हमारी अच्छे तरीके से उबल चुकी है, तैयार हो चुकी है। अब हम गैस को कर देंगे बंद। तो बस ये तैयार हो गई है, इसको आप छान लीजिए। इसको आप जब भी पिए आपको गरम गरम पीना है। जितना ज्यादा गरम आप पी सकेंगे और घूट घूट करके पिए, उतना ज्यादा आपको फायदा होगा। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो भी आप कोशिश करिए कि वो हल्का गुनगुना जरूर पिए, क्योंकि जब आप गरम पिएंगे तो उससे भी गले की खराशों में, सूजन में आपको आराम मिलेगा। साथ ही साथ जुकाम वगैरह में भी बहुत आराम मिलता है, तुरंत भी आराम मिलता है और ठीक होने में भी मदद मिलती है। तो जितना गर्म पी सके उतना गर्म पीजिए और इसको आप आराम से दिन में 3 से 4 बार तक पी सकते हैं।
और खांसी जुकाम के लिए इससे पहले जितने भी काढ़े और दवाइयाँ मैंने बनाई हैं उनका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होम रेमेडी प्लेलिस्ट देख लीजिए। तो होम रेमेडी प्लेलिस्ट में आपको वो सारे काढ़े और वो सारे नुस्खे मिल जाएंगे। आप उनमें से भी कोई भी इस्तेमाल करके अपना सकते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।